क्या प्राइस क्या इनका? यार लोडिनो ये 1700 रुपए में दे रहे हैं। अच्छा। और ब्लू और ये व्हाइट का जो है अल्बाइनो, ये वाला जो पेयर मिलेगा 1500 रुपए में मिल जाएगा। अच्छा, तो क्या प्राइस होगा? ये अभी 4000 रुपए ये। अच्छा, और उसके अलावा ये चीनी मुर्गियाँ? ये मेरे पास गिनी फाउल है, ये 3500 रुपए में पेयर मिल जाएगा। अच्छा, ये भी ब्रीडर है? ब्रीडर अंडा भी दे रही है माशाल्लाह से। अच्छा। हमारे पास कौवा आता है रोजाना, इसका अंडा खाता है लेके। अच्छा, और उसके अलावा ये ये मेरे पास मिक्स में फिंच डली हुई है, स्ट्रॉबेरी फिंच भी है इसके अंदर, कॉमन फिंच भी है इसमें, लाल भी, सारी मिक्स पड़ी हुई है इसके अंदर। अलादीन रखी हुई है। अच्छा, एक साथ डाला हुआ सारा। इनका जरा प्राइस वगैरह बताएं। इसके अंदर स्ट्रॉबेरी फिंच आपको मिल जाएगी 1500 रुपए की, और फिंच कॉमन फिंच जो मिलेगी वो 700 रुपए की मिल जाएगी। सही है। बाकी इसके अंदर जो पिद्दी चुड़िया कहलाती है वो 700-800, वो भी यही रेट चल रहा है। अच्छा, उसके अलावा ये आपके पास एक कैट है, ये मेल है फीमेल है? ये मेल है ये। अच्छा, ये डॉल्फिन ब्लू आइस के अंदर मेल मेरे पास रखा हुआ है। जी जी, ठीक है ना। क्या प्राइस है इसका? ये प्राइस तो अभी हमने हल्के लाया 5000 रुपए में मिल जाएगा मेल, इसलिए ये भर के खूब भरी पड़ी हुई है इसमें मूंगफली। अच्छा, और ये गंदम में 130 रुपए। कैट फूड मिलेगी आपको, एसेसरीज मिलेगी, बिल्ली की फ्लॉपी कैट फूड मिल जाएगी, म्यू फ्रेश मिल जाएगी, डॉक्टर कैट फूड मिल जाएगा, टारगेट मिल जाएगा। ठीक है, म्यू वाइट रॉयल हेड मिल जाएगा, मेरा टॉप लाइन मिल जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ व्यूअर्स आप सब खैरियत से होंगे। मेरा नाम शहरियार फहीम और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल SA बट इन्फो। आज हम मौजूद हैं नॉर्थ कराची की सबसे पुरानी शॉप पे। यहाँ पे हम तमाम एनिमल बर्ड्स वगैरह आपको दिखाएंगे, और यहाँ पे दाना वगैरह भी होता है एनिमल बर्ड्स का। उसके अलावा कैट फूड वगैरह भी होते हैं, काफ़ी सारे आइटम होते हैं। तो वीडियो को लास्ट करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा। आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं, इंशाल्लाह आपको तमाम चीज़ें दिखाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं ताहिर भाई, खैरियत से? अल्लाह का शुक्र है भाई। ताहिर भाई माशाल्लाह से आप काफ़ी अर्से से एनिमल बर्ड्स के हवाले से काम कर रहे हैं। उसके अलावा आपके पास तमाम चीज़ें मिल जाती हैं, तो हमने सोचा आपके पास विजिट करें और देखा है आपके ऑडियंस को कि कुछ नई वैरायटी दिखाएं। आज आपके पास कौन से बर्ड्स मौजूद हैं यहाँ पे? भाई देखें, अभी गर्मी की वजह से तो हमने बहुत कम बर्ड्स किए हुए हैं, परिंदा बर्ड्स बहुत हटाया हुआ, एनिमल भी सब हटाए हुए अभी गर्मी की वजह से ना, क्योंकि इधर धूप बहुत, आपको पता है गर्मी कितनी चल रही है कराची के अंदर। तो इससे पहले कि हमने थोड़ा बर्ड्स हल्का किया हुआ, बहुत थोड़ा सा माल है वो मैं आपको दिखा देता हूँ, बाकी एसेसरीज भी आपको। अच्छा, ये लव बर्ड्स में कौन कौन सी वैरायटी है? लव बर्ड्स के अंदर मेरे पास ये लोडिनो रखा हुआ है, फिशर भी है, ब्लू है, ये सारे मिक्स के अंदर पड़े हैं। अच्छा, ये सब ब्रीडर पेयर है? इसमें सब ब्रीडर पेयर है। क्या प्राइस क्या इनका? यार लोडिनो ये 1700 रुपए में दे रहे हैं। अच्छा। और ब्लू और ये व्हाइट का जो है अल्बाइनो, ये वाला जो पेयर मिलेगा 1500 रुपए में मिल जाएगा। अच्छा, ये सब फर्स्ट ब्रीड वाले? ये फर्स्ट ब्रीड वाले तैयार जोड़े बिल्कुल लगे हैं। अच्छा, उसके अलावा ये कबूतर है आपके पास, कौन सी नस्ल? ये टेडी के अंदर है। अच्छा, ये पेयर है आपके पास? ये पेयर है मेरे पास। ये ब्रीडर पेयर है? ये ब्रीडर पेयर है पूरा। तो क्या प्राइस होगा? ये अभी 4000 रुपए। अच्छा, और उसके अलावा ये चीनी मुर्गियाँ? ये मेरे पास गिनी फाउल है, ये 3500 रुपए में पेयर मिल जाएगा। अच्छा, ये भी ब्रीडर है? ब्रीडर अंडा भी दे रही है माशाल्लाह से। अच्छा। हमारे पास कौवा आता है रोजाना, इसका अंडा खाता है लेके। अच्छा, और उसके अलावा ये मेरे पास मिक्स में फिंच डली हुई है, स्ट्रॉबेरी फिंच भी है इसके अंदर, कॉमन फिंच भी है इसमें, लाल भी, सारी मिक्स पड़ी हुई है इसके अंदर। अलादीन रखी हुई है। अच्छा, एक साथ डाला हुआ सारा। इनका जरा प्राइस वगैरह बताएं। इसके अंदर स्ट्रॉबेरी फिंच आपको मिल जाएगी 1500 रुपए की, और फिंच कॉमन फिंच जो मिलेगी वो 700 रुपए की मिल जाएगी। सही है। बाकी इसके अंदर जो पिद्दी चुड़िया कहलाती है वो 700-800, वो भी यही रेट चल रहा है। अच्छा, उसके अलावा ये आपके पास एक कैट है, ये मेल है फीमेल है? ये मेल है ये। अच्छा, ये डॉल्फिन ब्लू आइस के अंदर मेल मेरे पास रखा हुआ है। जी जी, ठीक है ना। क्या प्राइस है इसका? ये प्राइस तो अभी हमने हल्के लाया 5000 रुपए में मिल जाएगा मेल। अच्छा, उसके अलावा ये नीचे वाला? ये ग्रे वाली फीमेल है, ये भी इतने की मिल जाएगी। अच्छा, इसके भी मैंने बच्चे सेल किए हैं, पेयर लग जाएगा, बच्चे वगैरह भी सेल किए? इसके बच्चे, ये भी बच्चे मैंने इसके सब सेल कर दिए। अच्छा, ठीक है ना। तो ये भी बेचारी अकेली। अच्छा, इसके अलावा ये एक बच्चा है यहाँ पे? हाँ, ये एक बच्चा भी मेरे पास पड़ा हुआ है, ये हमारा टोटो है, बहुत प्यारा बच्चा है। अच्छा, इसकी येलो आइज है? जी जी, येलो आइस के अंदर है। ये देखिए, ये भी बेचारे गर्मी की वजह से यार जानवर थोड़ा सा डिस्टर्ब हो जाते हैं। तो क्या एज होगी इसकी? इसकी अभी 3 महीने का। तो प्राइस क्या होगा इसका? ये 5000 में, ये भी बच्चे 5000 में दे देंगे आपको। 5 में दे देंगे। उसके अलावा यहाँ पे भी कुछ बेबी है कैट्स के, किटन? यार ये थोड़ा क्रॉस है, ये एक भाई छोड़ थे, छोटे बच्चे थे, वो बेचारे हमने रखे हैं, जब तक ये थोड़ा हेल्दी हो जाएंगे तो फिर इसको आगे पीछे कर देंगे। सही है। तो कोई प्राइस है इनका, ऐसी दे देंगे? नहीं, कोई ऐसी आएगा, ऐसे उठा के भी दे देंगे। सही है। उसके अलावा ये चकोर? ये चकोर की फीमेल पड़ी हुई है, 5000 रुपए की फीमेल पड़ेगी। ये टॉपिंग वॉपिंग करती है? ये बहुत चिल्लाती है भाई, बहुत चिल्लाती है माशाल्लाह से। अंडे भी दे रही है। सही है। क्या प्राइस होगा? इसके 5000 में मिल जाएगा। अच्छा, ये ग्रीन वाला पैरोट? ये ग्रीन वाली फीमेल है, ये भी टॉकिंग है। हैंड टाइम है? नहीं, हैंड टाइम नहीं है, फ्लाई है।
तो क्या प्राइस होगा इसका? ये भी भाई हमने लगाया हुआ है 5 में दे देंगे। 6000 डिमांड करता है लेकिन 5000 क्या आवाजें निकालती है मुख्तलिफ? मिट्टू मिट्टू बेटे भी बोल रही है, लेकिन ये कि हम इसको कह रहे हैं तो ये वापसी रिटर्न हमें जवाब नहीं दे रही। सही है। लेकिन ये वैसे बोलती भी मादा है, अपनी मर्जी से बोलती है। सही है। उसके अलावा ये ऑस्ट्रेलियन में ये ऑस्ट्रेलियन का 800 रुपए का स्पेंगल का जोड़ा है। अच्छा, ब्रीडर है ये? ब्रीडर जोड़ा, पूरा ब्रीडर जोड़ा। अभी गर्मी की वजह से हांडी हटाई हुई है। सही है। इसके तय में देख ले अंडे अभी ये बेचारे नीचे अंडे देके जाया कर रही है। सही है। उसके अलावा ये कौन सी डफ? ये डफ है, ये पाइट डफ है व्हाइट के अंदर। ये 1500 रुपए का पेयर है। 1500 रुपए का पेयर? जी जी जी। और कॉमन डफ जो है वो मेरा अभी खत्म हो गई है, मैंने आज ही दिया 500 रुपए जोड़े के हिसाब से। अच्छा, नीचे वाली ये जावा? ये जावा जो है, जावा 700-800 रुपए। इसमें व्हाइट, सिल्वर, सब ग्रे सब एक ही रेट, सब एक ही रेट में? एक ही रेट चल रहा है। अच्छा, उसके अलावा ये ऊपर जो घर है ये सारे बॉक्स वगैरह बॉक्सेस लगे हुए सारे ही है। इसके अंदर ये कॉकटेल का बॉक्स है, ठीक है, ये 450 रुपए का है। ये ऑस्ट्रेलियन के अंदर चलता है, ये 350 रुपए का है। ये छोटा वाला ये फिंच का 250 रुपए का। ये इससे छोटा जो है वो 150 रुपए का है। अच्छा जी। अच्छा, उसके अलावा ये ऊपर क्या रखा हुआ आपके पास? ये जल है मेरे पास। अच्छा, मेल है फीमेल है ये जल है, मेल है। ये करता है सिंगल लेके अपनी मर्जी में, कभी होगा बहुत बोलेगा, नहीं बोलेगा तो चुप हो तो जाएगा। क्या प्राइस है इसका? इसका ये 8000 रुपए। अच्छा, उसके अलावा इसके आपके पास माशाल्लाह से कैट फूड वगैरह भी नजर आ रहे हैं? मेरे पास सारी कैट फूड मिलेगी आपको, एसेसरीज मिलेगी, बिल्ली की फ्लॉपी कैट फूड मिल जाएगी, म्यू फ्रेश मिल जाएगी, डॉक्टर कैट फूड मिल जाएगा, टारगेट मिल जाएगा, ठीक है, म्यू वाली रॉयल हेड मिल जाएगा, मेरा टॉप लाइन मिल जाएगा। अच्छा, सारे कैट फूड। ये जो ऊपर वाले लगे हुए हैं इसका जरा प्राइस बताइएगा। ये 800 रुपए का। क्या कितना वेट होता है इसमें? ये 1.2 kg है। और ये नीचे वाले जो लगे हुए हैं? ये म्यू जो है ये 500 रुपए। सही है। और नीचे वाले? और इसके म्यू फ्रेश वाला जो है 600 रुपए, डॉक्टर गेट 500 रुपए, छोटा वाला आधा किलो वाला। अच्छा, ये नेस्टिंग वगैरह है नीचे? नेस्टिंग भी है, सारी नेस्टिंग है। बुरादा भी मिल जाएगा, नेस्टिंग सामने लगी हुई है। अच्छा जी जी, ये देख सकते हैं इनके क्या प्राइस वगैरह है? ये नेस्टिंग जो है ये 40 रुपए का एक पर होता है। और ये बुरादा? ये बुरादा भी ये 40-30 रुपए का चलता और है। ये खाने के ये जो बर्तन सारे होते हैं? पॉट होते हैं, ये 30 रुपए 40 रुपए का पर पीस होता है। ये कैल्शियम 20 रुपए का है उसके अंदर। और ये हमारे पास जो पट्टे वगैरह लगे हैं? ये पट्टे जो है ये 350 रुपए का चलता है पूरे। जिस कमर वाला होता है इसके अंदर गले वाले भी होते हैं, वो 200 रुपए का भी वो मेरे पास खत्म हो गया। इसके अच्छा। पॉट भी होते हैं मेरे पास, पहाड़ी वाड़ी के जो जी कटिंग नहीं करते ना, पहाड़ी लोग जो नोच लेते हैं, इसके लिए ये अच्छे वाले। ये क्या प्राइस होगा इनका? इसका ये 350 रुपए और 300 रुपए। सही है। अच्छा, उसके अलावा कुछ मेडिसिन है यहाँ पे? मेडिसिन हर किस्म की मेरे पास मेडिसिन मिल जाएगी। एनडी की मिल जाएगी आपको, कोलिसॉल मिल जाएगा, लकवे की दवा मिल जाएगी आपको, ब्रीडिंग फार्मूले मिल जाएंगे, कैल्शियम पी मिल जाएगा, ठीक है। और मछली का दाना भी मेरे पास होता है, और ब्रीडिंग फार्मूले पानी वाले भी होते हैं। यानी कि माशाल्लाह तमाम आइटम आपके पास? तमाम आइटम। ये इलेक्ट्रोलाइट है, हर चीज मेरे साथ सही है। उसके अलावा ये झूले वगैरह लगे हुए हैं? जी जी, ये सारे फैंसी झूले हैं, तोतों के लिए, कुत्ता पिले खेलने के लिए होते हैं। अच्छा, इनकी मुख्तलिफ प्राइस है? जी जी, मुख्तलिफ प्राइस है। ये छोटा वाला जो जिस तरह ये देखिए, ये रहा, जी जी, ये 250 रुपए का है। इससे थोड़ा सा बड़ा ले लें आप, ये 300 रुपए का है। फिर इससे बड़ा लें 350 का है। फिर इसमें ये सीढ़ी वाले भी हैं, सीढ़ियाँ भी लगी हुई है। ये सारे, ये सीढ़ी वाला कितने का होगा? जी, ये सीढ़ी 300 रुपए की है। अच्छा, इससे छोटी लेंगे 250 रुपए की है। सही है। अच्छा, उसके अलावा जरा ये बताइएगा यहाँ पे जो ये मिक्स दाना है क्या प्राइस है इसका? जी, मैं एक मिनट में आपको दिखा देता हूँ। ये हमारा ऑस्ट्रेलियन दाना होता है, देखिए ये वाला। जी जी जी, ये देखिए, ये 150 रुपए किलो है। सही है। ठीक है। ये फिशर लब्बट कॉकटेल में चलता है, ये भी 150 रुपए। सही है। मैं सेम प्राइस रखा हुआ जी, है। सेम प्राइस है। उसमें मुर्गी दाना जो होता है, इसके अंदर एक दाना ये 120 रुपए। सही है। और एक दाना हमारे पास होता है 150 रुपए किलो वाला, जिसके अंदर बीज, फीड, मिक्स दालें सब कुछ मिला हुआ होता ये किसके लिए होता है? है। ये मुर्गी कबूतर सब में चलता है। सब में चल जी जाता जी, है। फीड बीड सब मिली होती है इसके। सही है। अच्छा, उसके अलावा ये बाकी ये कटर मकई, बाजरा, ये पहाड़ी का एक हमारे पास दाना होता है, ये देखें। अच्छा, इसके अंदर ये स्पेशल आप बना? इसलिए ये भर के खूब भरी पड़ी हुई है इसमें मूंगफली। अच्छा, और ये गंदम 130 रुपए। अच्छा, जरा यहाँ का ये बताइएगा, अपने शॉप का एड्रेस बताएं। शॉप मेरी जो है, अगर यहाँ 2 मिनट चौरंगी से आप आएंगे तो यू टर्न लेके आपको आना पड़ेगा काले स्कूल की तरफ। सही है। ठीक है ना, ये काले स्कूल वाले रोड के ऊपर ही मिलेगा। एम ए फास्ट फूड भी है यहाँ पे। यहाँ पर अकबर सबसे मेन मस्जिद है, अकबरी जामिया मस्जिद। सही है। ठीक है, आगे आएंगे किसी से काला स्कूल स्टाफ मालूम कर लीजिएगा। सही है। ठीक है, काले स्कूल से पहले ही अकबरी मस्जिद है, उसी के बराबर में मेरी शॉप है ताहिर वर्ड्स के। ठीक है, अपना कॉन्टेक्ट नंबर बताएं। 0311247620। टाइमिंग क्या है शॉप की आपकी? टाइमिंग सुबह 11 से रात 11 बजे। ऑफ किस दिन होता है? जुम्मे वाले दिन, फ्राइडे। जुम्मे वाले दिन, फ्राइडे दिन ऑफ होता है। हाँ। और नाम आपका ताहिर है? ताहिर है। चले ताहिर भाई, जो भी हमारी ऑडियंस वीडियो देखकर आएगी बिल्कुल, तो कोशिश ये करिएगा उसको एक अच्छी चीज दें, और माशाल्लाह से उसको जो है प्राइस वगैरह के अंदर भी डिस्काउंट करके दिए। बिल्कुल करेंगे। अच्छा, एक बात और बता दूं, कैट का शौक रखने वाले उनके लिए बहुत अच्छी मेरे पास सहूलत मौजूद है। हमारे पास एक वैक्सीनेटर डॉक्टर भी है, ठीक है, वो ट्रेन भी करता है। तो नील कटवाने हो उसके लिए भी मेरे पास बंदा है। बात देनी हो, बिल्ली की कोई कहता हम बिल्ली
हम घर पे आपके नहीं भेजेंगे हमारे पास, तो हम उसके घर जाके भी कर सकते हैं। होम सर्विस भी होम है। सर्विस भी है, हर चीज की, बिल्ली की हर चीज की सर्विस है। कटिंग करानी है, कुछ भी करानी है, वो हमसे राब्ता कर सकते हैं। चले ताहिर भाई, बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। Thanks, अल्लाह हाफिज़। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। ताहिर भाई की शॉप का हमने विजिट किया, तमाम चीज़ें कवर की, आपको दिखाया, उनके प्राइस वगैरह से आपको अपडेट करा। वीडियो अच्छी लगे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। फिर इंशाल्लाह आपसे नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। अब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।